इस वीडियो में हम देखेंगे क्रंची ब्रेड पॉकेट्स जिनमें भरा होगा एकदम यमी चीज और मैगी। तो सबसे पहले कढ़ाई में लगभग 2 टेबलस्पून ऑयल गरम कर ले। तो ये तेल जब गरम हो जाए इसमें डालें 1 मीडियम साइज कटा हुआ प्याज, और प्याज को हमें तब तक भुनना है जब तक ये हल्का सा पिंक ना हो जाए। इस वक्त आप फ्लेम को हाई रखें। अब ऐड करें 1/4 कप गाजर। तो गाजर को भी हमें 1 से 2 मिनट तक सौते करना है हाई फ्लेम पे। अब हरी मिर्च डालें 1 से 2 या फिर आपके स्वाद के अनुसार। इसे भी ज़रा 1 मिनट तक चलाने के बाद डालें 1/4 कप हरे मटर। मैं फ्रोज़न यूज़ कर रही हूँ। 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। तो जो फ्रोज़न मटर है वो बहुत जल्दी पक जाते हैं, तो आपको इन्हें बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फ्रेश मटर हो तो पकने दें इसे। इसके बाद डालें 1 कप पानी, और ये इसमें डाल रही हूँ मैं मैगी का टेस्ट मेकर या फिर मसाला जो पैकेट के साथ आता है ना नूडल्स के, वो वाला। और अब डालें नूडल्स। इसे मैं इस तरह से तोड़ के डाल रही हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा मैगी को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डालना पसंद नहीं है, तो मैं नॉर्मली ब्रेक नहीं करती हूँ, या फिर इस तरह से मैं इसे ब्रेक करती हूँ। तो ये नूडल्स हमारे पक चुके हैं ऑलमोस्ट। जब ये ऐसे गाढ़ा और ड्राई सा हो जाए तब तक हमें पकाना है। उसके बाद नूडल्स को आप एक प्लेट में या फिर एक बोल में निकाल लें और इसे ठंडा होने दें, क्योंकि ठंडा होने के बाद ही हमें चीज़ डालना है। तो अब जाएगा प्रोसेस चीज़ या फिर चेडर चीज़ 50 ग्राम और 50 ग्राम मोज़रेला चीज़। तो कारण ठंडा होने के बाद, मैगी के ठंडा होने के बाद चीज़ डालने का ये है कि हम चाहते हैं कि जो चीज़ है वो फ्राइंग के टाइम पे मेल्ट हो। जब हम पॉकेट्स को फ्राई करेंगे तब मेल्ट होना चाहिए, ना कि अभी गरम गरम मैगी की हीट से। तो ध्यान रहे। अब 1 से 2 टेबलस्पून मैदा लें एक कटोरी में या फिर बोल में, और थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लें। गाढ़ा सा पेस्ट हो, गोंद की तरह हम इसका यूज़ करेंगे। तो ये ब्रेड स्लाइसेस है वाइट, इसकी मैं साइड्स निकाल रही हूँ। आप कैंची या फिर चाकू से इसकी साइड्स निकाल सकते हैं। तो जो स्टफिंग हमने बनाई है मैगी और चीज़, इन सबको मिला के इस स्टफिंग से लगभग 10 से 12 आपके ब्रेड पॉकेट्स बन जाएंगे। तो ये ब्रेड जो है ये मीडियम साइज़ का है। अब बेलन से हमें इन ब्रेड्स को अच्छे से रोल करना है, अच्छे से प्रेस करके। तो इस तरह से रोल करने से फ़ायदा ये होता है कि जब ब्रेड का पॉकेट हम फ्राई करते हैं तो वो ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब नहीं करता है। अगर आप अच्छे से इसे रोल नहीं करेंगे तो जो ब्रेड पॉकेट है वो ज़्यादा तेल पिएगा और ज़्यादा ऑयली लगेगा। तो अच्छे से रोल करने के बाद इसमें रखें मैगी, और जो हमने पेस्ट बनाया था उसे आप ब्रश से या फिर अपनी उंगली से आराम से चारों तरफ लगाएं इसके, और इसे सील कर दें। जैसे गुजिया बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से सील करना है। तो ये बाकी की ब्रेड पॉकेट्स भी इसी तरह से बनाने हैं। आप इन्हें पहले भी फ्रिज में बना के रख सकते हैं और टाइम पे फ्राई कर सकते हैं। यहाँ मैंने 5 बनाए, बाकी की स्टफिंग मैं साइड में रख रही हूँ, मैं बाद में बनाऊंगी। तो ये हम फ्राई कर लेते हैं। तो ये मीडियम हॉट ऑयल है, मीडियम आंच पे मैंने ऑयल को गर्म किया है। इसमें हम पॉकेट्स को फ्राई करेंगे। तो ये जो ब्रेड के पॉकेट्स हैं इन्हें ज़्यादा समय नहीं लगता है फ्राई होने में। हमें चाहिए कि अच्छे से ये गोल्डन हो जाए और जो अंदर इसकी चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो इस तरह से आप इन्हें फ्राई करें और गोल्डन ब्राउन हो जाने पर इन्हें बाहर निकाल लें, और इसी तरह से हमें सारे के सारे ब्रेड पॉकेट्स फ्राई करने। तो ये बिल्कुल रेडी है। बहुत क्रंची और क्रिस्पी बने हैं बाहर से। तो ये देखिए मैंने एक छलनी में निकाल के रखी थी ताकि जो एयर है अच्छे से सर्कुलेट हो और ये क्रिस्पी रहे ज़्यादा समय तक। तो ये काफ़ी अच्छे क्रिस्पी है। मैं आपको इन्हें तोड़ कर दिखाती हूँ कि अंदर जो चीज़ है वो कितनी अच्छी तरह से मेल्ट हुआ है। तो ये चीज़ अंदर बहुत अच्छे से मेल्ट हुआ है। इस रेसिपी को बनाना आसान है और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं है। मोज़रेला चीज़ ना हो तो आप नॉर्मल चीज़ ही यूज़ कर सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और एंजॉय।